हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। एंड आज हम आपके लिए लेके आए TVS का यूरोग्रिप RoadHound सीरीज़। ये है सुपर बाइक टायर सेगमेंट जो TVS ने लॉन्च किया है। इसमें अभी के लिए बस 3 साइजेस अवेलेबल हैं, 120 70 ZR17 फ्रंट टायर और 160 60 ZR17 रियर एंड 180 55 ZR17 रियर टायर। तो ये देखे जाए तो मोस्ट अफोर्डेबल सुपर बाइक टायर्स में से है जो इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रहा है अभी। ये साइजेस आपके स्पेसिफिकली 650 सीसी और 900 सीसी बाइक्स में फिट हो जाएंगे। अगर आपको अपने 300 400 सीसी बाइक्स में भी आप साइज करना है तो इससे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, क्योंकि दिस आर वेरी चीप। फुल लाइफ टाइम रिव्यू अभी तक आउट नहीं हुआ, तो थोड़े दिनों में जैसे यूजर्स यूज करके खत्म कर देते हैं हम वो भी अपलोड कर देंगे। टायर यूज किया तो अपना रिव्यू कमेंट्स में बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग एवरीवन, स्टे सेफ, सेफ राइडिंग।